दोस्तों मस्त चीज दिखाना चाहती हूँ। क्या? आओ इधर घूमो। हेलो इधर आओ जल्दी से। हैं? गाय इधर इधर है, इधर गाय इधर है, गाय इधर है, देख। गाय नहीं दिखाई इधर। तो क्या दिखाएगा? ये कैसे इधर देखो, गेस कर सकते हैं ये क्या है? टीन का डब्बा। ट्रेन का डब्बा, लेकिन ये हमारा विकेट बनता है। विकेट है। लेकिन ये बहुत भारी है थोड़ा। और ये किस लिए भारी है ये देखो, पानी है इसमें। पानी भरा है इसमें। कितने लगा लो असली वाला इसमें। क्या करता है इसका? इसकी हम लोग वहाँ पे देखो इसका क्या करता है गोलू? इसका नाम लोग यहाँ पे लगा देते हैं और खेलते हैं। वो विकेट बनाता है, विकेट। हाँ, तो विकेट बनाते हैं हम लोग। विकेट बनाता है ये। और किस चीज का पत्ता है इतना बड़ा बड़ा? किस चीज का? लोग वो है पोई, पोई, पोई का पत्ता है। यहाँ पे ऐसे ही जंगली घास उग जाता है। कुछ भी डालो घास उग जाए ना। कुछ भी डालते रहो घास उग जाएगा, जंगली घास।